हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस इलेक्ट्रिक फैन सॉल्यूशन चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं जो फराटा फ़ैन होता है उसकी बेयरिंग कैसे बदलते हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और नॉलेजेबल भी। तो आज हम आपको सिखाएंगे कि बेयरिंग कैसे बदलते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका जो पीछे वाला बेयरिंग है वो ख़राब हो चुका है, जो कि 629 नंबर का है। तो इसकी हम जो है बेयरिंग चेंज करने वाले हैं। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। तो अब हम इसको बाहर निकालना पड़ेगा, बेयरिंग को इसके टब के बाहर से। तो इसमें हम इस तरीके से ठोक ठोक कर इसको बाहर निकाल लेते हैं। जल्दी से इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से हमने इसको बाहर निकाल लिया है। ये हमारा टब अलग हो चुका है। अब देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा प्ले था और इसमें प्ले भी है। फ्रेंड्स, देख सकते हैं बहुत ज़्यादा बेयरिंग हिल रही है। तो अब हम इसको चेंज करने वाले हैं। इसको किस तरीके से चेंज करते हैं वो सब आपको बताया जाएगा। तो इसकी जो शाफ्ट है वो बेंड हो चुकी है थोड़ा। इसको रेत लेते हैं, रेती की मदद से, जिससे कि आसानी से बाहर निकल सकेगा। आप लोगों को मैं बता दूं कि जो बेयरिंग निकालने का प्रोसेस है वो सभी पंखे में सेम होता है, चाहे वो कोई भी फ़ैन हो। बेयरिंग हर एक पंखे में एक ही प्रकार से निकाली जाती हैं, कूलर की सहायता से। तो इसको हम रेत कर इसको फिट कर रहे हैं। तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इसको हमें बराबर बराबर रेत लिया है चारों ओर। इसको थोड़ा सा और हम एडजस्ट कर रहे हैं। तो देख सकते हैं हमने इसको रेत कर दिया है कंप्लीट, जिससे कि ये बेयरिंग आसानी से बाहर निकल सकेगी। क्योंकि इसमें प्ले है दोस्तों, आगे वाला बेयरिंग इसका सही है। अब इसमें हमको इस तरीके से पुलर को फांसना पड़ेगा। इस तरीके से हम पुलर को फांसते हैं इसमें और इसको क्लॉकवाइज घुमाकर टाइट करते हैं। इस तरीके से आपको दिखा देते हैं एक बार हम। इस तरीके से आपको टाइट करना है, जिससे कि बेयरिंग आसानी से बाहर निकलेगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसमें बेयरिंग फंस चुकी है, इसको भी निकाल लेते हैं प्लास की मदद से। तो देख सकते हैं आप, हमने बेयरिंग निकाल लिया है जो कि 629 नंबर की है। अब हम इसमें नई बेयरिंग का इंस्टॉल करेंगे। फ्रेंड्स, यदि आपने इस वीडियो को ध्यान से देखा है तो आप घर पर ही आसानी से बेयरिंग बदल सकते हो। तो देख सकते हैं हमारे पास ये चहल कंपनी का बेयरिंग है जो कि हम इसमें डालने वाले हैं। ये ओरिजिनल आता है। इसका लगभग कीमत 16 रुपये के करीब में आता है। आपको होलसेल मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। देख सकते हैं इसकी साइज़ बराबर है, एकदम फिट। आपको साइज़ से बेयरिंग नहीं ख़रीदनी है, आपको नंबर से बेयरिंग ख़रीदना है। साइज़ कभी कभी थोड़ा इधर उधर हो जाती है। इस तरीके से हमको इस पर लगा देना है। अब हम इसको हैमर की मदद से थोड़ा थोड़ा ठोक देते हैं, ताकि ये बेयरिंग आसानी से अंदर की ओर चली जाए। तो देख सकते हैं हमने इसको फिट कर दिया है। अब देख सकते हैं, अब ये फ्रेंड्स इसमें थोड़ी जगह बची हुई है। अब इसको पुराने बेयरिंग को ऊपर से लगाकर इस तरीके से हमें ठोकना है, जिससे कि ये बेयरिंग आसानी से फिट हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं हमने इसको फिट कर लिया है। एक बार और इसको ठोकते हैं। नीचे तक जाना चाहिए दोस्तों, जगह नहीं छूटनी चाहिए नीचे। तो देख सकते हैं हमारा बेयरिंग कंप्लीट हो चुका है, एकदम अच्छे से वर्क कर रहा है। अब दोस्तों हम इसको पीछे वाले इसके टप में सेट करेंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, इसमें हमें सीधा ही रूटर लगाना है। यदि आप हल्का सा भी टेढ़ा करते हो तो इसमें अंदर नहीं जाएगा बेयरिंग। तो देख सकते हैं हमने इसको इसमें फिट कर दिया है। अब ये स्मूथ वर्क करेगा। जो बेयरिंग है वो बदल चुकी है, यानी कि अब अच्छे से वर्क करेगा। इसको हम थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं बाहर की ओर थोड़ा निकल गया है। इसको इस तरीके से हमें एडजस्ट कर लेना है, ताकि जो पल्ला है हमारा ये टप इसके बराबर रहे बेयरिंग। तो हमारी बेयरिंग बराबर हो चुकी है, एकदम फिट हो चुका है हमारा रूटर, यानी कि चलने के लिए रेडी है। तो इसी तरीके से आप किसी भी फ़ैन की बेयरिंग आसानी से बदल सकते हैं। यदि आपको आगे वाला बेयरिंग बदलना है तो इस तरीके से हमको पुलर को फंसाना होगा इसमें। तो इसको खोल लेते हैं फटाफट। दोस्तों, बेयरिंग बदलना कोई बड़ी बात नहीं है, आप आसानी से बदल सकते हो बेयरिंग। तो इस तरीके से हमको फांस लेना है इसमें और इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में टाइट कर देना है, जिससे कि बेयरिंग आसानी से बाहर आ जाएगी।
तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।